हेलो दोस्तों, जेडी इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत हो। ये कस्टमर झटका मशीन लेके आया है। इसकी अभी चिचाड़ की आवाज़ हो रही है। झटका चालू है लेकिन चिचाड़ हो रहा है। अभी देखो, इसका सॉल्यूशन दोस्तों अभी मैं चेक करके 616 आईसी, ये वाली आईसी में रिमूव करूँगा। रिमूव करने के बाद 100% आपका सॉल्यूशन सही हो जाएगा। और फिर इस कैपेसिटर के वायर भी एक बार व्यवस्थित चेक कर दिए। और उसके बाद में आपका कीचड़ की आवाज़ आती है, वो 616 आईसी रिमूव करनी है आपको। ये वाली आपका सॉल्यूशन 100% सही हो जाएगा। मल्टीमीटर से मैं चेक कर रहा हूँ। शॉर्ट बीच में ग्राउंड है और ये साइड में देखो बीप की आवाज़ आ रही है। और ये देखो ये साइड में बीप की आवाज़ आ रही है, ऐसी शॉर्ट है। और अभी ये नई मैं लगाऊंगा, नई को ऐसे चेक करें। देखो बीच में ग्राउंड है और ये देखो इसमें बीप की आवाज़ नहीं आ रही है, ऐसी सही है। ये अभी मैं इस झटका मशीन में 100% हो जाएगी इससे। आप दोस्तों ओके दे दो उसमें। ये देखो दोस्तों, अभी झटका मशीन चालू हो गई है। आप भी देख के लगाए ऐसा चालू कंप्लीट। ये देखो ये सॉल्यूशन सही हो गया है।